सो क्या आपको भी सूरज को देख के छींक आती है? चलो इसके पीछे का साइंस समझते हैं। सो बेसिकली ये होता है इसलिए क्योंकि हमारे दिमाग की जो वायरिंग है ना वो थोड़ी सी उल्टी पुल्टी हो जाती है। मतलब कि हमारे ब्रेन में एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं ट्राइजेमिनल नर्व। इसका काम होता है आपके फेस में सेंसेशंस देना इंक्लूडिंग योर नोज। और दूसरी चीज होती है ऑप्टिक नर्व, जिसका काम हमारी आईज से हमारे ब्रेन तक एक विजुअल इन्फॉर्मेशन पहुंचाना है। अब कई बार ऐसा होता है कि आपका जो ट्राइजेमिनल नर्व है और जो ऑप्टिक नर्व है उनके सिग्नल्स मिक्सअप हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपकी आंखों में जब कोई ब्राइट लाइट पड़ती है ना तो आपके नीजल पैसेज में एक हलचल सी होने लग जाती है और आपको छींक आती है। नाउ यू नो कि आपके साथ ऐसा क्यों होता है, बिकॉज नाउ यू आर अ बिट स्मार्टर देन बिफोर।